एक बार एक छोटे बेर के पेड़ पर धूप इतनी तेज पड़ी कि वह सूखने लगा। पास में रहने वाली एक कबूतर ने उसे बचाने का निश्चय किया। वह रोज पानी लाकर पेड़ को सींचती और उसका ख्याल रखती। धीरे धीरे पेड़ बड़ा हुआ और मीठे बेर फलने लगे। कबूतर वहीं घोंसला बनाकर रहने लगी और अंडे भी दिए। एक दिन अचानक पटरी से आती ट्रेन पेड़ से टकरा गई। पेड़ टूट गया, घोंसला और अंडे बिखर गए। कबूतर दुखी हो गई, मगर अगले ही दिन टूटे पेड़ की जड़ से नया पौधा उग आया और बेर फिर से फलने लगे।